आउटडोर के प्लांटेड फ्रीज बॉक्स पॉन्ड में कब गप्पीज ने बच्चे भी दे दिया और ये बच्चा लगभग 7 से 8 दिन का है। लेकिन पूरा पॉन्ड को मैंने अच्छे से देखा है, इसमें सिर्फ सेम साइज के 2 ही बच्चे देखने मिले हैं। अब इस पॉन्ड में फीमेल्स का संख्या ज्यादा है तो नॉर्मल सी बात है, एक बच्चे का संख्या बहुत कम बचेगा क्योंकि ज्यादातर फीमेल गप्पी फिश ही अपने बच्चे को खाती है। लेकिन इन सभी गप्पीज को मैं डेली फीड करता हूँ इंटेन कंपनी का गप्पी पैलेट्स, जिसके बाद कुछ ही दिनों में सभी फीमेल्स गप्पीज लोडेड तो है ही लेकिन हेल्दी और एक्टिव भी है और सभी गप्पीज का प्रॉपर कलर भी आ चुका है। ये फूड आपको डायरेक्टली फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा।